यूपीआई के भरोसे अगर आप कहीं सफ़र कर रहे हैं या कहीं होटल या रेस्टोरेंट आप जाते हैं खाना खाने के लिए, तो ये वीडियो आपके लिए। बहुत कैश आपको अपने पास जरूर रखना चाहिए। केवल 2 समोसे के लिए ऐसा कौन करता है भाई। जबलपुर रेलवे स्टेशन पर 17 अक्टूबर के लिए एक यात्री ट्रेन से उतरता है और दुकानदार से 2 समोसे खरीदता है। उसके पास कैश नहीं होता है तो वो यूपीआई करता है, यूपीआई फेल हो जाता है। उसके बाद वो दोबारा करता है, दोबारा भी फेल हो जाता है और उस समय उसका ट्रेन का समय हो जाता है, तो ट्रेन चलने लगती है। यात्री अपनी ट्रेन पकड़ने के लिए भागता है, दुकानदार उसका गला पकड़ लेता है और उसे खींचता हुआ लेकर आता है और उसे 2 समोसे देता है। उसके बदले में वो उसे घड़ी दे देता है। इंसानियत नाम की कोई चीज नहीं होती भाई।